For more such news and updates, do not forget to subscribe and hit the bell icon. बॉलीवुड की मशहूर सिंगर लता मंगेशकर की तबीयत खराब होने के कारण उन्हें मुंबई के ब्रिज कैंडी हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। सूत्रों की माने तो लता मंगेशकर की हालत काफी नाजुक है और उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया है। कहा जाता है कि लंग इन्फेक्शन होने के कारण उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, जिस वजह से उन्हें पहले तो आईसीयू में रखा गया था। सोशल मीडिया पर फैंस उनकी सलामती की दुआ मांग रही है। साथ ही हेमा मालिनी और शबाना आजमी ने भी उनकी सलामती के लिए दुआ मांगी। आप खुद ही देखिए। हाल ही में लता जी ने अपना 90th बर्थडे सेलिब्रेट किया था। तो फैंस, लता दीदी की तबीयत के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करें। और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। गपशप तो।